हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे। चलिए आज नया ब्लॉग का शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले अपने ये हमारे टेरिस के बर्ड है जो कि देख सकते हैं आप लोग। अभी कुछ दिनों से वीडियो नहीं आने का वजह यही है कि थोड़ा अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा था। ऊपर थोड़ा बर्ड हाउस बनाने का प्लानिंग है, इसके लेकर के मैं थोड़ा वीडियो उतना डाल नहीं पा रहा था। लेकिन ये आप लोग खुद ही सामने देख सकते हैं। मैं उसको अभी थोड़ा कुछ ओपन किया गया है, नहीं तो काफ़ी क्लोज था, जिसके वजह से हम लोग छत में आ भी नहीं पा रहे थे। लेकिन इसलिए थोड़ा 1 मंथ लग गया आप लोग को वीडियो शेयर करने में। बीच में मैं एक ही वीडियो शेयर किया था जो लास्ट वीक, लेकिन अब आपको कंटिन्यू वीडियो आएगा। बाकी आप लोग की मर्ज़ी है, अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, नहीं तो नो प्रॉब्लम, बट देखिए ज़रूर। आइए अपना बट से शुरुआत करते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा होने के लिए सॉरी हो दोस्तों, लेकिन मैं आज खास करके ये वीडियो बना रहा हूँ इसके लिए कि आज हमारे पास मतलब जैसे बच्चे से तो क्या बोलता है हमेशा आते ही रहते हैं, लेकिन दो बहुत ही यूनिक कलर का बच्चा जो मेरे पास फर्स्ट टाइम आया है कि नहीं, जो खुद मतलब ये सामने वाला जो आपको दिख रहा है गमला, इसी में ब्रीड किया है वो बच्चा, है कि नहीं। एक तो यहाँ देख लीजिए जो कि बिल्कुल यूनिक कलर है पूरा, है कि नहीं। और एक अभी बहुत छोटा है, वो मैं आपको अभी 2 मिनट दिखाता हूँ कहाँ है। लगता है फिर से वापस अंदर चला गया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं ट्राई करता हूँ अंदर से खोजने का। ये मिल गया, देखिए दोस्तों, नेटवर्क यहाँ देखिए दोस्तों, ये अभी बिल्कुल अभी मतलब क्या बोलता है अपने गमले से निकला ही है, लेकिन और अभी 2 बच्चा है जो कि इसको यहाँ से ले करके मतलब नीचे जो हमारा मतलब स्पेशल बच्चे लोग को रखा गया वहाँ ले करके जाना इन लोगों को, वो भी हम आप लोग को दिखाते हैं। चलिए तब तक थोड़ा हमारे लालू और ब्राउंडी क्या कर रहे हैं उन लोग को देखते हैं। देखिए यहाँ पर ये लोग क्या कर रहे हैं उसमें, ये लोग पूरा मस्ती में है घूमे हुए, सुबह से फ्री है बस। और ऐसे देख कर ये काफ़ी अच्छा भी लगता है, लेकिन अब चलिए थोड़ा बंद करने का इन लोग को टाइम हो गया। जैसे इन लोग को बोला जाएगा ये ऑटोमेटिक अपने हाउस में चले जाएंगे। चलो अंदर जाओ, चलो जाओ अंदर जाओ, गो। लालू थोड़ा नखरा करेगा, लेकिन ब्राउंडी देखिए बहुत आराम से चलेगा। चलो अंदर जाओ, चलो जाओ, गुड बॉय। देख लीजिए ये सब ट्रेनिंग के लिए है, मतलब जैसे बोलिए अपना चला जाएगा ये लोग। जैसे कि देखें आप लोग दोस्तों कि उसको बंद कर दिए, लेकिन उसको हरा चारे का हमेशा रिक्वायर्ड रहता है, जो कि मुर्गियों लोग को देना भी चाहिए, है कि नहीं। जिसमें हमारे पास मतलब ऑटोमेटिक हमेशा ही मतलब पालक वगैरह रहता है, या फिर तुलसी एक्स्ट्रा जो है जैसे कि ये हो गया, ये सब मतलब उसके लिए हमेशा रखा जाता है। जब भी ज़रूरत हो उसको डेली जितना उसको ज़रूरत है उतना मतलब इसको दिया जाए। जैसे कि ये देख लीजिए, ये सब बर्ड के लिए और मुर्गी के लिए स्पेशल रखते हैं। और हमारा पूजा करने वाला है जो तो सो तो अलग है, उसको नहीं टच किया जाता, लेकिन बर्ड के लिए काफ़ी सारा रखा जाता है। चलिए आप लोग के सामने ही देते हैं इसको, ठीक है। और ये तो अभी है, दोपहर में मतलब और भी बहुत सारा दिया जाएगा सबको। ये लीजिए आपके सामने देते हैं और बहुत अच्छा तरह से खाएगा। देखिए अब सबसे पहले तो ब्राउंडी आएगा, चलो आ जाओ। वो सबसे पहले लालू ही आ गया, नहीं। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें आपको अपने नीचे के जो बच्चे लोग हैं हमारे बर्ड्स के उससे मिलवाते हैं, ठीक है। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, नहीं तो बाकी आपकी मर्ज़ी, बस प्यार देते रहिए। आइए सामने ही, इसके सामने ही ख़त्म करते हैं। देखिए यहाँ भी प्रोग्रेस बहुत ही अच्छा है, लेकिन अभी भी इस केज के अंदर लगभग 50+ ही है। बच्चा लोग को सिर्फ इसमें से जो रहता है यहाँ से हटा दिया जाता है, क्योंकि उन लोग को थोड़ा बेटर यहाँ थोड़ा क्या है ना, कभी कभी बारिश वगैरह जो आता है तो हल्का फुल्का नीचे आ जाता है, छोटा बच्चा के लिए वो ठीक नहीं है, इसके लिए वो सबको थोड़ा अलग ही रखा जाता है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।